हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आई एग्जाम वी। दिस इज विधिका, लॉ फैकल्टी एट आई एग्जाम वी। एंड द मच अवेटेड नोटिफिकेशन इज नाउ आउट। सेबी ग्रेड ए लॉ ऑफिसर का नोटिफिकेशन आ गया है। एंड अकॉर्डिंग टू दैट नोटिफिकेशन देर आर 16 वैकेंसीज एंड एज एक्सपेक्टेड नो एक्सपीरियंस इज रिक्वायर्ड फॉर दिस पोस्ट। राइट आफ्टर योर ग्रेजुएशन यू कैन क्लियर दिस एग्जाम एंड यू कैन बिकम लीगल ऑफिसर इन अ वेरी रिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन इन अ रेगुलेटरी बॉडी सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया। अब कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन करने से पहले दो चीज देखनी चाहिए, प्रीवियस ईयर कट ऑफ एंड प्रीवियस ईयर पेपर, एंड दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस वीडियो। लेट्स क्विकली हैव अ लुक एट द इम्पॉर्टेंट डेट्स। यू कैन फिल द एप्लीकेशन फॉर्म फ्रॉम जनवरी 5 टू जनवरी 24। The phase 1 online examination is expected to be conducted on February 20 and the phase 2 online examination is expected to be conducted on March 20. If you look at the eligibility criteria, maximum age is 30 years. All you need is a bachelor degree in law. Aap law graduate hone chahiye aur koi bhi experience nahi chahiye. The pattern of the exam has 3 phases: phase 1, phase 2 and then finally your interview. In phase 1, there are two papers. Paper 1, which has your four sections, QRE, which is Quant, Reasoning and English, and GA. And in paper 2, it is your legal, that is law. Paper 1, mein there will be 80 questions, 20 questions from each section of 100 marks. Or paper 2, mein 50 questions honge of 100 marks. The minimum cutoff for paper 1 is 30 and for paper 2 is 40, and the aggregate cutoff required is 40% of the total, that is 200, matlab 80 marks. Ab aap agar in dono ko add kare, 30 plus 40 will become 70, aapko 10 marks aur paper 1 ya paper 2 mein achieve karne hain. And if you score 80 marks, you will appear for phase 2, you will have cleared phase 1. मतलब आपको 80 marks ही target करने हैं phase 1 में. Phase 1 की cut off 80 है out of 200. Paper 1 की 30 है, paper 2 की 40 है. Now moving to your phase 2, in this there will be again two papers. Paper 1 is descriptive English for all streams and paper 2 legal के लिए again multiple choice questions on specialized subject related to stream. इसमें फिर से 50 questions होंगे of 100 marks. अब यहाँ पर जो वेटेज क्राइटेरिया है, यहाँ पर जो कट ऑफ क्राइटेरिया है, दैट इज डिफरेंट। यहाँ पर जो मार्क्स हैं, दे विल बी एडेड टू द फाइनल मेरिट लिस्ट एंड आल्सो फॉर द पर्पस ऑफ शॉर्ट लिस्टिंग फॉर द इंटरव्यू। अब आप यहाँ देखिए, फेज वन का कट ऑफ जैसे मैंने डिस्कस किया है, दिस इज अ मेरिट बेस्ड एग्जाम। पेपर वन में आपको मिनिमम 30 मार्क्स स्कोर करने हैं, पेपर टू में मिनिमम 40 मार्क्स चाहिए, एंड एग्रीगेट कट ऑफ फॉर फेज वन रिक्वायर्ड इज 40%, दैट इज 80 मार्क्स। अगर आपके 80 मार्क्स हैं तो आप फेज टू में अपियर होंगे, यू आर एलिजिबल टू अपियर फॉर फेज टू। और यहाँ मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताती हूँ। आई हैव अपियर फॉर लास्ट ईयर एग्जाम फॉर एक्सपीरियंस एंड द लेवल ऑफ द एग्जाम वॉज वेरी ईजी। अगर आपको बेसिक नॉलेज भी है एक्ट की, बेसिक नॉलेज है लॉ की, तो पेपर टू बहुत ईजी था। एंड यू कैन ऑल्सो चेक दैट आउट योर सेल्फ। यू कैन फाइंड द प्रीवियस ईयर पेपर्स for both paper 1, paper 2, for both phase 1 and phase 2 at our website, at iExamvee's website. I'll show you that in the upcoming slides ki wo aapko paper kahan milenge. As I was saying, exam was very easy. Phase 1 clear karna bilkul mushkil nahi hai. The main competition comes in phase 2. Now the cutoff for phase 2 and interview was given combined. For legal stream in unreserved category, it was 71.07. For OBC, it was 59, for EWS, 61.79, SC ke liye 58 thi, ST ke liye 43 and PWBD ke liye 59.48. Now let's try to understand phase 2 or interview ke marks kaise add up hote hain. Phase 2 mein bhi do paper hain. Paper 1 is descriptive English, jiski 1/3 weightage hai. Aur paper 2 is law, jiski 2/3 weightage hai. Uska kya relevance hai? So this is a mark sheet of a SEBI legal selected candidate from unreserved category. The rank of that candidate was 5, and as you can see in paper 1, marks obtained by this candidate was 69, paper 2 mein 82.0 the, and the total marks out of 200 in phase 2 were 151. These 69 marks were converted into 1/3 weightage by multiplying by 1/3. तो 69 को जब 1/3 से मल्टीप्लाई किया था तो 23 आया,
बिकॉज पेपर वन हैड 1/3 वेटेज और पेपर टू की 2/3 वेटेज थी, तो 82 को 2/3 से मल्टीप्लाई किया था एंड दिस वॉज दी मार्क्स ऑब्टेन्ड फॉर पेपर टू एज पर द वेटेज. नाउ दीज टू वर एडेड फॉर फेज टू फाइनल मार्क्स आउट ऑफ 100. तो ये बन गए थे फेज टू के टोटल मार्क्स. जो फेज टू के मार्क्स हैं दैट होल्ड 85% वेटेज इन द फाइनल मेरिट लिस्ट. सो अकॉर्डिंगली इंटरव्यू के मैक्सिमम मार्क्स 15 थे. दिस कैंडिडेट स्कोर 7 मार्क्स आउट ऑफ 15. अब ये जो फेज टू के मार्क्स थे 77.67, इसको 85% वेटेज में कन्वर्ट किया था बाय मल्टीप्लाइंग विद 0.85 एंड इंटरव्यू मार्क्स को इसमें ऐड किया था एंड दिस वॉज द फाइनल मार्क्स ऑफ द सिलेक्टेड कैंडिडेट. और जैसा कि मैंने पहले बताया है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कट ऑफ 71.07 थी फॉर द फाइनल सिलेक्शन फॉर फेज टू प्लस इंटरव्यू. तो अब आप ये देख लीजिए फेज टू में आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी है, पढ़ना तो फेज वन के लिए भी है बट फेज वन इज मेरिट बेस्ड. आप 80 मार्क्स लेकर आए 200 में से एंड यू विल अपियर फॉर फेज टू. और फेज टू में आपको बहुत हाई स्कोर करना है, बहुत हाई स्कोर टारगेट करना है सो दैट यू कैन फाइनली गेट सिलेक्टेड एज सेबी ग्रेड ए लीगल ऑफिसर. अभी एक चीज तो हम डिस्कस कर चुके हैं व्हाट वाज द प्रीवियस ईयर कट ऑफ, और उस कट ऑफ को देखकर हमें ये समझ आ गया है कि हमें कितना स्कोर टारगेट करना है, किस तरीके से पढ़ाई करनी है. द नेक्स्ट थिंग दैट इज नेसेसरी टू स्टार्ट प्रिपरेशन इज प्रीवियस ईयर पेपर एंड एट आर वेबसाइट एट आई एग्जाम बी यू कैन फाइंड द प्रीवियस ईयर पेपर्स. ऑन आर वेबसाइट यू कैन क्लिक ऑन द प्रीवियस ईयर पेपर टैब अंडर सेबी. यू विल फाइंड द प्रीवियस ईयर पेपर फॉर बोथ फेज वन एंड फेज टू. And this is one of the paper for phase 1 SEBI Legal 2020 phase 1 paper 2 memory based paper. ये आपका phase 1 का law का memory based paper है. On a similar way you will also find phase 2 paper 2 memory based paper at our website. तो प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले एक बार लेवल ऑफ क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा. उससे आपको आइडिया लगेगा कि जब भी आप कोई एक्ट पढ़ रहे हैं, सिक्योरिटी लॉ पढ़ रहे हैं, कंपनी लॉ पढ़ रहे हैं, तो आपको कितना डिटेल और किस डेप्थ में पढ़ना है, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में. एट आई एग्जाम बी वी ऑफर यू सेबी ग्रेड ए लीगल ऑनलाइन कोर्स इन विच वी प्रोवाइड वीडियो लेसन्स, स्टडी नोट्स, प्रैक्टिस टेस्ट, लाइव सेशंस विच आर डाउट क्लैरिफाइंग सेशंस and also interview guidance. And since the notification is out, we are ready to help you prepare for this exam. Are you ready? At present, you can also avail a 40% discount in our online course. You have to use the code SEBI40. So what are you waiting for? Start your preparation. If you are interested, get enrolled in our course as soon as possible. And if you have any query, you can write to us at hello@iexambi.com. You can also call us on this number which is mentioned on the screen. Subscribe to our channel to get all the updated information. Soon we will come forward with a strategy to prepare for this exam, with a timetable and with the previous year papers as well. Thank you so much.